अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एफजे लाइफस्टाइल्स में आपको वेलकम करती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। नाज़रीन, सर्दियों का मौसम है और इस मौसम में सूप ना हो और वो भी मटन का, तो यखनी, तो फिर तो सर्दी का मज़ा नहीं आता। तो उसके लिए नाज़रीन तकरीबन 1.5 किलो बकरे का गोश्त लिया है, जिसमें कुछ ये है दस्ती का और कुछ गर्दन का। तो नाज़रीन इसमें ये लहसुन अदरक पूरी एक पोथी तकरीबन लहसुन की है, और अदरक का तकरीबन 2 इंच का टुकड़ा जो कुंडे तंडे में मैंने मोटे मोटा कोट लिया है। इसके अलावा प्याज 2 बड़े साइज़ के लिए हैं, जिनको चौकोर काट लिए है। तो नाज़रीन, मटन को अच्छी तरीके से देख सकते हैं आप, मैं वॉश कर रही हूँ। यहाँ पे मैं इसको सफ़ा साफ़ करके, तो इसकी कुछ बोटियाँ, में बड़ी बोटियाँ थी जो कि मैंने छोटी की हूँ, क्योंकि यखनी, मटन की यखनी के साथ बोटियाँ भी ज़्यादा गली हुई अच्छी लगती हैं, टेस्ट में बहुत मज़ा आता है। तो नाज़रीन, यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया है, जो कि वो इसमें शामिल होगा। क्योंकि आपको पता है कि उसी वक्त जब तक मसाले इसमें पूरे नहीं जाते तो वो टेस्ट नहीं आता जो यखनी का एक ख़ास टेस्ट होता है। तो मुझे बताइएगा आप लोग किस मेथड से बनाते हैं। तो यहाँ पर हल्दी तकरीबन 1 टेबल स्पून है, काली मिर्च 2 टेबल स्पून है, सॉल्ट टू टेस्ट है। यहाँ पे हाफ़ टी स्पून सॉल्ट लिया है, मैं कम ही यूज़ करती हूँ यखनी बनाते हुए। अगर किसी को ज़रूरत हो अलग से, वो नीड हो तो वो ले लेता है। तो नाज़रीन, ज़रूर बना के अब ये यखनी यूज़ बच्चों को ज़रूर दें। आजकल पता है आपको मौसम भी थोड़ा ठंडा है, तो इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम हर एक घर में तकरीबन हर बड़े छोटे को लगा होता है, तो उसके लिए भी बड़ा बेनिफिशियल होता है। खड़े मसालों में मेरे दालचीनी के तकरीबन 3 से 4 टुकड़े हैं, काली मिर्चें 20 से 25 अदद हैं, लौंगें तकरीबन 8 से 9 अदद हैं, सफ़ेद ज़ीरा 1 टेबल स्पून है। इसके अलावा बादियान के फूल 2 से 3 अदद हैं। तो नाज़रीन, ये मसाला जात इसमें ज़रूर शामिल किया करें। खड़े मसालों से अपना एक टेस्ट होता है, यखनी में आता है। और मोटी इलायची मैं आपको बताना भूल गई थी, वो मैंने इसमें शामिल किया। और आप देख सकते हैं ये बड़ी एक मैंने देचकी ली है, उसके बीच में ये मसाला जात इसमें शामिल किए हैं। तो गोश्त को हल्का सा जब बॉयल आ गया है, तो उसके बाद वो उसके ऊपर एक स्कम आ जाता है वाइट सा, उसकी एक हिनक होती है, भींग होती है, वो निकल जाती है। तो नाजरीन, ये टिप है, आप ज़रूर इसमें से उतारा करें। ये वाइट वाइट कुछ थी तो मैंने निकाल दी है। तो फिर अगेन एक और बॉयल आएगा, तो उसमें से जो बाकी वाइट रंग की झाग सी होगी वो निकल जाएगी, ताकि उससे एक ख़ास किस्म की बसंत गोश्त की निकल जाती है। उसके बाद नाजरीन, आपने कुकर वगैरह का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर तकरीबन 1.5 घंटे तक इसको बॉयल होने देना है। इसी तरीके से लो फ्लेम पे बनेगा, जितना अच्छा ये टेस्टफुल बनता है, उसकी यही है कि वो आप यखनी को बिल्कुल लो फ्लेम पे, जैसे हमारी बड़ी दादियाँ नानियाँ कोयले की आंच पे, हल्की कोयले की आग में बनाती थीं, रात भर बनाकर एक बड़े से देगचे में। तो सेम एज़ इट इज़ यही प्रोसेस आपने करना है। लेकिन आजकल वो फास्ट लाइफ है, और कोयले के हम चूल्हे वगैरह नहीं यूज़ करते, सिंपल हम एलपीजी या गैस यूज़ करते हैं। तो नाज़रीन, ये देख सकते हैं मैंने सारा स्कम इसका निकल गया है, वो निकाल दिया सारा। बड़ी अच्छी महक आ रही है नाज़रीन। तकरीबन सवा घंटा जितना ही गोश्त स्लो फ्लेम पे पकेगा, उतना अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ ही आप इसमें जो बोटियाँ वगैरह होंगी, वो यखनी के बीच में आप तोड़कर बच्चों को, छोटे बच्चों को दे सकते हैं। इसके अलावा बुज़ुर्गों बड़ों को भी तो बहुत मज़ा आता है। नाज़रीन, ये मुझे बताइएगा आपको मेरा आज का ये डिश कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल। नेक्स्ट वीडियो में फिर हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, बाय बाय।